Guys, we are starting our new chapter, class 9th, that is chapter name is lines and angles. This is quite easy chapter, okay, only thode se concepts 8th class ke aap log ko yahan pe recall karne hai. First is line segment, obviously, what is line segment? The part of any part of line is, it's a line with a two ends. So when you considering a part of line, there will be a two ends, okay, that is called line segment. Okay, ray, okay, the ray is a line with only one end point. So you can see only here one end point is there, but there is no the second point. Iski ending kuch pata nahi hai. So that is called a ray. Okay. And if both the ends are not there, agar aapko dono ends pata nahi hai, then it is a called a line. Agar dono end pata hai, to line segment. Agar ek end pata hai, to ray. Aur agar dono end pata nahi hai, to that is called line. Okay. Ray is denoted by AB. Yes. Excuse me, sir. Yes, yes, bolo beta. Sorry for interruption. Have you forwarded this PDF on the group? After this lecture, I will forward. Till I have not forwarded this group. So, is my screen is visible to you or not? Yes, I do. Okay, okay. So, after the class, I will send you. Okay. So, now this next talk about the collinear point. What are the collinear point? The points lying on the same line are called collinear points. So point A, point B, point C, these are called collinear point as they are lying on the same line. And the points are not lying on the same line are called non-collinear points. So we can observe here the points are there. A, C, B are not on the same line, those are called non-collinear point. Angle. What is angle? Very simple definition. The amount of rotation. The amount of rotation. Koi kitna ghuma hai. Aap log apne haath ko ek haath ko dusre haath ke upar rakh lo. और उस दूसरे वाले हाथ को ऊपर की तरफ घुमाना शुरू कर दो तो मे बी आप ऐसे ऐसे घुमाते जाओगे तो अलग अलग एंगल बनता जाएगा. द अमाउंट ऑफ रोटेशन इज कॉल्ड एंगल. सो व्हाट इज एंगल? इट इज फॉर्म व्हेन टू रेज ओरिजिनेट फ्रॉम द सेम एंड पॉइंट. द रेज विच फ्रॉम एन एंगल इज कॉल्ड द आर्म्स एंड द एंड पॉइंट ऑफ द वर्टेक्स ऑफ द एंगल. सो दीज टू पॉइंट आर कॉल्ड वर्टेक्स ऑफ द एंगल एंड दिस इज आर्म. दीज टू लाइन्स आर कॉल्ड आर्म्स ऑफ द एंगल. ओके. Now types of the angle. The acute angle, very easy. The angle between 0 to 90 is acute angle. Right angle of 90 degree. Obtuse angle, the angle is greater than 90 degree is called obtuse angle. And right angle, what is the straight angle? Straight angle is the measurement of 180 degree. Bolo clear hai bachcho? Bachcho clear hai? Yes, clear hai. Okay, reflex angle, the angle whose measure is greater than 180 degree but less than 360. Yes, look here. This is called the reflex angle. 180 से ज़्यादा है but 360 से कम है. So इसको हम क्या बोलेंगे? Reflex angle. जैसे ही कोई line है, ये देखिए, तो ये जो line का angle है 180 से ज़्यादा but 360 से कम है. So that is called reflex angle. Complementary angle, the pair of angle which giving the sum 90 degree. अगर आपके पास मान लो इस एक्सेस x एक्सेस और y के बीच में एक line जा रही है तो एक angle A हो गया और एक angle B हो गया. So you know A plus B का total कितने degree होगा? 90 degree. So these angles are called complementary pair of angles. For the above figure shows angle A and B, the sum of the angle is A and B is 90 degree. So they are complementary angle. What is supplementary angle? The angles, the two angles giving the sum of 180 degree are called supplementary angle. Here, so 45 plus 135, the pair sum of angles is 180 degree. So they are said to be supplementary angle. For the figure shown in figure, the sum of the 45 and 135 is 180. Hence, these two angles are called supplementary angle. Next, adjacent angles. Yes, adjacent angles. That are side by side. Common vertex. Yes, they having the common vertex. Very good. Common vertex. A common arm is also there. A common vertex is there, and a common arm is there. That is called adjacent angles. Two angles are said to be adjacent if they having a common vertex, a common arm. And they are non-common arms on the different side of the common arm. Yes, and they are non-common arms or on the different side of common arm. मतलब common arm की एक तरफ एक side है और common arm की दूसरी तरफ दूसरी side है. For the figure, angle ABD and angle DBC are adjacent angles. Here the ray BD is common and B is the common vertex. BD common ray है, common arm है और B जो है common vertex है. And ray B and BC are the non-common arms. So angle ABC equal to angle ABD plus DBC. Yes, angle this plus angle this. Linear pair of angles. Yes, what are linear pair of angles? The sum of the pair of the angles giving the sum 180 degree is called linear pair of angles. Here these two angles will give you the sum 180 degree.
which angle? Angle ABD and angle DBC. These two angles will give you the sum 180 degree. That's why these angles are called linear pair of angles. Vertically opposite angle, the lines, if two lines intersecting each other, then the opposite angles are called vertically opposite angles. If the line crosses, so this angle equal to this angle, the one pair of vertically opposite angle, and this is another pair of vertically opposite angle. So you can give this, if this is x, then it also will be x. If give this one y, then this will be also a y. Okay, then for the figure shown above, angle AOD and BOC are vertically opposite angles. Also angle AOC and angle BOD are called vertically opposite angle. Ye dono pair bhi vertically opposite hain aur ye aamne saamne bhi vertically opposite hain. Intersecting lines, zone line jo ek dusre ko kisi ne kisi point par kaatti hain, those are called intersecting lines. PQ and RS here are intersecting lines. Non-intersecting lines, parallel lines ko hi bolte hain, non-intersecting lines ko. Ek dusre ko jo line nahi kaatengi, wo hongi parallel lines. Okay. नाउ पेयर ऑफ एंगल्स. अब पेयर ऑफ एंगल्स में वर्टिकली अपोजिट एंगल की बात हो रही है कि इसमें ये दो पेयर ऑफ एंगल्स जो होते हैं आपस में इक्वल होते हैं. तो दिस इक्वल टू दिस, ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा और ये वाई है तो ये भी वाई होगा. ओके अब ये इसको इक्वल करने की थ्योरम है, ये इसको आप होमवर्क है. इक्वल कैसे करेंगे इसको खुद से कोशिश कीजिए. नेक्स्ट अगली थ्योरम है कि अगर एंगल इक्वल हो तो उनकी साइड भी क्या होती है, इक्वल होती है. या इसको बोल दें कि अगर साइड इक्वल हो तो एंगल भी इक्वल होते हैं. अगर किसी ट्रायंगल की अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं तो उनके एंगल्स भी क्या होंगे, इक्वल होंगे. इफ अपोजिट साइड्स ऑफ ए ट्रायंगल आर इक्वल देन देयर साइड्स आर आल्सो इक्वल, और इफ द साइड्स आर इक्वल देन अपोजिट एंगल्स आर आल्सो इक्वल. ये वाली हो गई बात. देन ओके अगर कोई पॉइंट है, अगर चार रेज निकल रही हैं और चारों रेज किसी एक पॉइंट से निकल रही हैं तो टोटल सम कितना होगा, 360 डिग्री. मतलब दिस एंगल प्लस दिस एंगल प्लस दिस एंगल प्लस दिस एंगल, ये चारों सर्कुलर एंगल बना रही, सर्कल बना रही हैं. सो टोटल सम कितना होगा, 360 डिग्री. तो ये भी आप इसको प्रूफ कर लीजिएगा, ये आपका होमवर्क है. इसको देख करके प्रूफ करना, वन वन लाइन देखना अच्छे से और आपसे प्रूफ करते बन जाएगा. पैरेलल लाइंस एंड ट्रांसवर्सल, भाई पैरेलल लाइन और ट्रांसवर्सल है तो इसमें कुछ चीज़ें आपको जाननी पड़ेंगी पैरेलल लाइन और ट्रांसवर्सल में, वो ये जान लो. बच्चों जैसे ये देख लो, ये लाइन आ रही है, ये थोड़ा सा ऐसा बन गया है, ये देखिए ये लाइन आ रही है. तो जानिए ये एंगल वन है और ये एंगल क्या है, ये एंगल वन है, ये एंगल टू है, ये एंगल थ्री है, ये एंगल फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है, ये सेवन है और ये एट है. तो बच्चों ये समझिए कि एंगल वन जो होगा एंगल फाइव के इक्वल होगा, एंगल थ्री एंगल सेवन के इक्वल होगा, एंगल सिक्स एंगल टू के इक्वल होगा, एंगल फोर एंगल एट के इक्वल होगा. इनको बोलते हैं हम करस्पॉन्डिंग एंगल. सो एंगल वन इक्वल्स टू एंगल टू, ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा और ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा. सो दिस इज कॉल्ड वॉट करस्पॉन्डिंग एंगल. ओके नाउ सी द ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल. ऑल्टरनेट इंटीरियर बच्चों ये देखो, ये ऑल्टरनेट इंटीरियर कैसे बनेगा, एक ये बनेगा और एक ये बनेगा, ये है ऑल्टरनेट इंटीरियर. तो यहाँ पे कहाँ बन रहा है ऑल्टरनेट इंटीरियर, एक ये बन रहा है फोर एंड सिक्स ऑल्टरनेट इंटीरियर, और दूसरा पेयर थ्री एंड फाइव, बिल्कुल सही थ्री एंड फाइव. अब दूसरे पेयर की बात करूँ ऑल्टरनेट एक्सटीरियर, तो देखो वन के साथ ऑल्टरनेट एक्सटीरियर कौन है, सेवन, और टू के साथ ऑल्टरनेट एक्सटीरियर कौन है, एट. तो वन और सेवन भी ऑल्टरनेट एक्सटीरियर है और टू और एट भी ऑल्टरनेट एक्सटीरियर है, ये भी आपस में क्या होते हैं, इक्वल. तो हमने बात कर ली कॉरस्पॉन्डिंग की, हमने बात कर ली इंटीरियर की, हमने बात कर ली ऑल्टरनेट की, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर की. अब एक चीज़ याद रखना, इंटीरियर एंगल ऑन द सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल क्या होता है, ये इसका मतलब, जैसे ये लाइन है, ये दोनों देखो, ये इंटीरियर एंगल इधर का है, ये इंटीरियर एंगल इधर का है, इसकी थ्योरम क्या होती है, सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल के इंटीरियर एंगल का सम कितने डिग्री होता है, 180 डिग्री. तो ये एंगल ए है, ये एंगल बी है, तो बच्चों याद रखिए ए प्लस बी इक्वल्स टू 180 डिग्री. सेम साइड के इंटीरियर एंगल का सम जो होता है वो 180 डिग्री हुआ करता है. समझ में आ गया? यस सर. ओके सो द सम ऑन द सेम साइड ऑफ इंटीरियर एंगल इज इक्वल्स टू 180 डिग्री, ये 180 डिग्री इसका सम होगा.
चलिए थ्योरम्स देख लीजिएगा, सारी की सारी थ्योरम्स इंपॉर्टेंट हैं, इसको लिख करके मुझे दिखाइएगा। कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स वंस। कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स कहाँ पढ़ लिया? कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स तो नहीं बताया मैंने कुछ भी, मैंने आपको बताए हैं एक्सटीरियर, सॉरी मैंने आपको बताए हैं, अच्छा ये जो बताया मैंने कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर नहीं है, इनको बोलते हैं इंटीरियर एंगल ऑन द सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल। ये जो आपने देखे अभी इंटीरियर एंगल ऑन द सेम साइड ऑफ ट्रांसवर्सल, जैसे ये है तो ये बन गया, तो देखो ये भी इंटीरियर है और ये भी इंटीरियर है और ये ट्रांसवर्सल के सेम साइड है, इन दोनों का सम हमेशा कितना होता है 180 डिग्री, ये याद रखिएगा कि इनका जो सम होता है बच्चों वो 180 डिग्री हुआ करता है। चलिए लाइंस पैरेलल टू द सेम लाइन, अगर लाइन पैरेलल टू द सेम लाइन है, एक लाइन है यदि पैरेलल है और आपने यदि इस पे 90 डिग्री पहले वाले पे डाला तो दूसरे वाले पे भी ये 90 डिग्री होगा, बिकॉज दोनों पैरेलल हैं तो सम कितना होना चाहिए 180 डिग्री। ओके चलिए अब क्वेश्चन कैसे करेंगे आप लोग, एंगल सम प्रॉपर्टी तो सब लोग जानते ही हो भाई कि एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होती है, कि ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितने डिग्री होता है 180 डिग्री। यस तो ये एंगल सम प्रॉपर्टी है। ओके एंगल सम प्रॉपर्टी है। नाउ अगली थ्योरम है बच्चों एक्सटीरियर एंगल थ्योरम। एक्सटीरियर एंगल थ्योरम क्या कहती है? एक्सटीरियर एंगल थ्योरम कहती है कि अगर मान लो आपके पास ये ट्रायंगल है एबीसी, तो ये जो बाहर वाला एंगल होता है इसका नाम ले लो आर, तो एंगल एसीआर जो होगा वो दूर वाले बाकी के एंगल का सम होगा, तो एंगल एसीआर इक्वल्स टू ये वाला एंगल एक्स ले लो, ये वाला एंगल वाई ले लो, एक्स प्लस वाई, दिस इज योर आंसर। एंगल एसीआर इक्वल टू एक्स प्लस वाई, एंगल ए सी आर इक्वल्स टू एक्स प्लस वाई, इन दोनों का सम। बोलो क्लियर हुआ? यस सर। यस चलिए तो ठीक है, ये ही है इंट्रोडक्शन इस शीट का, और आप सभी लोग ये पूरा मुझे को मतलब शुरू की डेफिनेशन छोड़ देना, यहाँ से आप लोग को सब लिखना है, प्रूफ से लेके या डेफिनेशन भी लिख लेना कोई बुरी बात नहीं है, तो इसको मुझे पूरा लिख करके आप लोग अभी भेजिए, स्टार्ट कीजिए। मैं ये फाइल आपको दे रहा हूँ। हाँ बेटा उस केमिस्ट्री का भी और इसका दोनों का साथ में, मतलब पहले तो पहले किसका भेजना है? पहले आप केमिस्ट्री कर लो, बाद में मुझे मैथ भेज देना, ठीक है? यस सर।